कर्नाटकाचो डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटा त्रिबुनालाचे ऑर्डरी पयलींच पर्रीकार 3-3 वेगवेगळी विधानां करून मेकळो. तिनूय विधानांचेर खंय पर्रीकाराचोच यू टर्न है. ये मादा इन बेसिन जो खानापुर वगैरह यहाँ पे तो 1.5 टीएमसी हमारा डिमांड है. यहाँ पे उतना देंगे, 1 बेसिन टू अदर बेसिन नहीं देंगे. दूसरा स्टेटमेंट आपका पर्रिकर जी ने किया, हम कर्नाटक को पानी देना ही पड़ता है, कौन भी रुका नहीं सकता है, लेकिन हम इनसाइड बेसिन देंगे, मादई बेसिन से मलापा बेसिन को नहीं देंगे. और इन्होंने ये भी कहा कि हम प्रूव कर चुका है, ट्रिब्यूनल ऑर्डर आया है इनके पास, हम प्रूव कर चुका है मादाई डेफिसिट बेसिन है करके. जब सेंट्रल वाटर कमीशन बोलता है 200 टीएमसी पानी वहां पर लभ्य है, और गोवा उतना में कितना यूज करता है, 8-9 टीएमसी, not more than 10 TMC. और अभी तीसरा बार आपका पर्रिकर जी ने बताया हम बातचीत के लिए नहीं तैयार है, हम ट्रिब्यूनल के सामने जाएंगे. ये तीनों मैं किया हूं, पर्रिकर जी ने किया है, उनको प्रश्न करो. He has not taken what you turn 3 times, not once, 1 2 3. तो पूछ लीजिए उनको. लेकिन मनोहर पर्रिकर ने एक स्टेटमेंट किया है कि उन्होंने येडियुरप्पा का लेटर जो लिखा है ना, वो पानी के लिए चर्चा करेंगे, पानी देंगे ऐसा नहीं. सो इसके बारे में आपका क्या है? तो पहला एक बार वो उनका ही लेटर सच समझो. पहला क्या बोला वो मैं भी पढ़ता हूँ, इंग्लिश थोड़ा पढ़ने के लिए बोला आप पर्रिकर साहब को. डिफेंस मिनिस्टर बनाए, चीफ मिनिस्टर बन चुका है. पहला लेटर जो बोला है, हम बातचीत के लिए तैयार है, हम डीपीएपी एरियाज को पानी देंगे, डीपीएपी एरियाज वो लेटर में. कणकुंबी खंय काम जाला ते ऑगस्टा पयलींचें. गोंयान सिमेंट टेस्टिंग केल्लें जाल्यार खंय कळपाचें. आप भी आए हैं यहाँ पे, आप देखा है वो काम, वो काम अगस्त से पहला है, जो मानसून से पहला, जो बरसात से पहला वो काम जो परमिशन था वो काम उस टाइम में हुआ है. अभी नया काम हुआ तो वहाँ नया कंक्रीट मालूम होता है, वो पुराना कंक्रीट होता है. कंक्रीट टेस्टिंग मालूम में आया तो सब कुछ भांडा खुला हो जाता है. ये सब आपका गोवा का मनोहर पर्रिकर जी का और पालेकर जी का, गोवा जो बीजेपी सरकार वहाँ पे है उनका एक स्ट्रेटेजी है. वहाँ पे ये लोग जो येडियुरप्पा जी को लेटर लिखा, वो अमित शाह और ये सब लोग प्लान किया, वो हाई ड्रामा जो था ना, वो हाई ड्रामा में वो लोग एक्सपोज हो गया. ओके, और लोगों के सामने जोकर्स बनाए, उसके लिए वो लोग अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए, अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये गेम खेल रहा है. डर्टी पॉलिटिक्स कर्नाटक न्ही, अमित शाह, पर्रीकार आनी येडियुरप्पा करता. कर्नाटक आपलो हक्काचो वांटो मागता. To cover up their own dirty politics. Dirty politics बोलता है ना आपका मनोज पालेकर बार बार. ये डर्टी पॉलिटिक्स हम कर्नाटक वाले नहीं किया है. कर्नाटक वाला हमारा हक मांग रहा है. हम लोग हमारा यहाँ पे जो 200 टीएमसी जो पानी है उसमें 45 टू 50 टीएमसी हमारे कर्नाटक राज्य के हद्दी में उत्पादन होता है, उसके लिए हम वो पानी मांग रहे हैं. हम लोग हमारा हक है, हक बनता है. डर्टी पॉलिटिक्स अभी जो खेल रहे हैं अमित शाह, तुम्हारा पर्रिकर और हमारा भी एक आदमी शामिल है, हमारा राज्य का बीजेपी का अध्यक्ष, पुराना हमारा मुख्यमंत्री बीजेपी का येडियुरप्पा. ये तीनों लोग जो महानाटक महादाई जो है ना, महानाटक है इनका. इतले आसूनय खंय गोंय आनी कर्नाटकाचे संबंध बरे उरूंक जाय म्हूण विशय खंय त्रिबुनाला परस चर्चेन सोडोवचो. इसके बावजूद भी बोलता हूँ, कर्नाटका और गोवा दोनों राज्यों के संबंध अच्छा रहना चाहिए, गिव एंड टेक रहना चाहिए. गोवा हमारे ऊपर डिपेंडेंट है, हम गोवा के ऊपर ये है, नेबरिंग स्टेट्स है, we believe in relationship. So I as a potential thing they have to have a talk and resolve the differences between the two states and help giving water to Karnataka. I still request the Goa chief minister in spite of this. ह्या वेळार सुवातीर बेळगांवचो पालकमंत्री रमेश जारकीहोळी आशिल्लो. खंयच्याय विशयाचेर कोणाक पत्र बरोवपाचें हाचो खंय पर्रीकारान कितें तरी विधी निशेध पाळपाचो. काम उन्होंने बताया तो हमें काम हम मान मान मानेंगे. क्या काम चल रहा है क्या भी नहीं ना, इधर है सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, हम आज स्थगित है हमारा काम का, क्या भी नहीं हो रहा. Write a letter to the his party man. It is a very impossible, it is a very uncertainty that he should not given the being a chief minister he should have some standard. Who has given letter? Yediyurappa has not written letter to the Goa chief minister. Our chief minister has written letter. He should reply to chief minister, not Yediyurappa. इतल्या मजगती गोंयच्या शिवसेनेच्या वांगड्यांनी वचून कणकुंबी पळोवणी केली. ह्या सगळ्याक जबाबदार मुख्यमंत्री पर्रीकारान येडियुरप्पाक केल्लें पत्र म्हूण शिवसेनेचो आरोप. आज गोवा शिवसेनेच्या वतीन एक शिष्टमंडळ आज कुणकुंबी कणकुंबी ह्या ठिकाणी आमी आयिल्ले आसात आनी आज गांवान आमी सगळो प्रवास करून ह्या ठिकाणची जी सत्य परिस्थिती आसा ती जाणून घेण्याचो आमी प्रयत्न केला. आनी त्या प्रकारे आमी ही आमी पयलीं पळोवंक आयिल्ले स्वताच्या दोळ्यान की कितले हातून सत्य आसा. आमकां तें सत्य कळ्ळें आनी हाजो पूर्णपणे जबाबदार हो मनोहर पर्रीकार आसा, कारण ताणें लेटर बरयल्या उपरांत ह्यो घडामोडी चालू जाल्यो आनी ताणें तें लेटर बरोवंक जायना आशिल्लें. तांकां तितलेंच एक कारण मेळ्ळें आनी तांणी परत आपली घडामोडी चालू केल्ल्यो आसा. तेन्ना आमी ओपोज करता हाजो. आमी आज हांगा कणकुंबी गांवान त्या धरणाच्या थंय उबे रावन हें सांगता की आमचो हाका ओपोज आसा. म्हादयचेर म्हापश्यां आमी गोंयकार संघटनेची मिटींग जाली. ताका आतां जितच्या टायमार पोरूय सुद्दां मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री पार्सेकारान अशा पद्दतीचो वाद निर्माण केलो. लोकांचो जेन्ना विरोध जालो तेन्ना ताणें सांगलें ना आपलें तें first that is my opinion आनी कितें करपाक जाय अशा पद्दतीन सांगलें आसा. आनी आतां मुख्यमंत्र्यान तर हांगासर ऑफिशियली सांगलें आसा. एक सांगून की आमी जी एकठांय जाल्या आमी एकठांय जावया आनी ही लढाय मुखार व्हरया. आमची गोंय आसा तें सकयल आसा आनी तेंचे जे कर्नाटक आसा तें आनीक हायट आसा. उरफाटें सदांच नेचर कितें आसा वयरसून सकयल देंवता, हे नेचर सकयल सुद्दां वयर व्हरता, म्हणजे निसणलान व्हरता काय ते आतां दोरयेन ओडटले तें हांव नको. प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा कणकुंबीच्यान महादेव जोशी.